जब भी हम कोई वीडियो बनाते हैं तो उसकी सबसे मेन चीज़ होती है साउंड इफेक्ट से, जो कि हमारे वीडियो में चार चांद लगा देता है। तो ऐसे साउंड इफेक्ट हमको कहाँ मिलेंगे? तो आज आपको मैं एक ऐसी वेबसाइट बताऊंगा जहाँ से आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे, वो बिल्कुल फ्री और कॉपीराइट फ्री। तो वेबसाइट का नाम है mystand.com। इस वेबसाइट पे आपको जाना है और यहाँ पे बहुत सारे साउंड इफेक्ट हैं, आप चाहो तो डाउनलोड कर सकते हो और बिल्कुल फ्री यूज़ कर सकते हो। अम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी। तो अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और ऐसी और वीडियो के लिए मुझे फॉलो कीजिए। अरे एलविश भाई के आगे कोई बोल सकता है क्या?